टोरेक्स टैबलेट के उपयोग। सर्दी जुकाम में राहत, खांसी को कम करना, ड्राई या वेट नाक बहना, गले में खराश, एलर्जी के कारण छींक आना, सीने में जकड़न और सांस लेने में तकलीफ। डोज आमतौर पर दिन में 3 बार भोजन के बाद दी जाती है, लेकिन उम्र और स्थिति के अनुसार खुराक बदल सकती है। साइड इफेक्ट्स: नींद आना, चक्कर आना, मुंह सूखना, थकान, एलर्जी या त्वचा पर रैश। टोरेक्स टैबलेट की कीमत, प्राइस $70